हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों, आप देख सकते हैं हमारे पास आया Realme का 10 Pro। दोस्तों, इसमें FRP लॉक लगा हुआ है। कस्टमर अपना लॉक लगा के, लॉक तो लगा गया, उसने गलती से अपना फ़ोन रीसेट कर दिया और जीमेल आईडी का याद है उसे, पासवर्ड भूल गया है। अब पासवर्ड भूल गया है ना, तो इसके पास जो उसने उसमें अल्टरनेट नंबर डाला था ना वो है जिस पे OTP आता है, और ना कुछ और ऑप्शन है उसके पास। तो उसने फॉर्मेट तो कर दिया है। अब इसमें लग गया ऑफर पे, वो कह रहा भैया आप नया बना दो आप, और कोई दिक्कत नहीं है, मैं नई आईडी बना दूंगा। तो इसका देखते हैं FRP लॉक कैसे खुलता है। चलते हैं, बने रहिए। उसमें लेटेस्ट आपको दिखा देता हूँ एंड्रॉयड वर्जन क्या है इसमें। दोस्तों, सॉफ्टवेयर वर्जन एंड्रॉयड वर्जन है इसमें 15, ना 13 ना 14, ना इसमें 15। आप देख सकते हैं एंड्रॉयड वर्जन इसका है, ये है। मॉडल नंबर है RM RMX 3660, यानी Realme 10 Pro लेटेस्ट वर्जन है दोस्तों। तो देखते हैं इसका कैसे FRP को लॉक खुलता है। तो बने रहिए हमारे साथ। नेक्स्ट करेंगे दोस्तों, मैंने उसमें ऑलरेडी वाईफाई कनेक्ट कर रखा है, तो इसको आगे बढ़ाएंगे। नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, सॉरी डोंट कॉपी करेंगे। आप देख सकते हैं पासवर्ड इसमें बना रहा है, तो इसका मतलब कैंसिल करेंगे इसको। दोस्तों, नया लेटेस्ट वर्जन है, बिल्कुल ये लेटेस्ट सॉफ्टवेयर वर्जन है। और मेरा ये जो वीडियो है मैंने पहले भी डाल चुका हूँ, आप देख सकते हैं मेरे यूट्यूब पे। इसमें क्या है, हम लोग जो इस पे जाते थे ना, शेयर आर्टिकल पे जो करते थे लोग, और वो 13 और 14 में चलता है, इसमें नहीं चलेगा। आप शेयर करेंगे ये बैक हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये बैक हो जाएगा, और ना ही इसमें आपका टॉकबैक काम करेगा। आप टॉकबैक काम करते हो तो इसमें ये टॉकबैक काम नहीं करेगा। आप देख सकते हैं इसमें टॉकबैक भी काम नहीं करता है। तो हमने क्या करना है, आपको कोड डालना है हमें इसमें एक *#899#। म्यूचुअल टेस्ट में जाएंगे, कैमरा टेस्ट में जाएंगे, और एक फ़ोटो क्लिक कर लेंगे। फ़ोटो पे जाएंगे, एग्री करेंगे, शेयर करेंगे यहाँ से, मैसेज में जाएंगे, दोस्तों हमें एक मैसेज करना है इसमें, विदाउट साइन टू स्टार्ट चैट 112। यहाँ पे हमने लिखना है www.youtube.com। दोस्तों, हमने यहाँ पे मैसेज खोल के, मैं दोबारा से आपको दिखा रहा हूँ, बैक जा रहा हूँ ताकि आप कन्फ्यूजन ना हो। हमने ये फ़ोटो यहाँ से निकाल ली है, सॉरी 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 सॉरी, ये हमने फ़ोटो खींच रखी है। इस हम शेयर पे जाएंगे और मैसेज में जाएंगे दोस्तों, और हमने किसी एक को मैसेज करना है, सेंड करना है मैसेज, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे लिखना है www। और दोस्तों, एक चीज़ और है इसमें, आपको सिम डालना ज़रूरी बहुत है, बहुत ज़रूरी है। सिम सिम नहीं डालोगे तो आपका ये कुछ नहीं खुलेगा। आप जो मैसेज कर रहे हो, मैसेज मैसेज नहीं होगा। सेंड कर देंगे। आप देख सकते हैं हमारा दोस्तों खुल चुका है। अब इसमें हम सर्च करेंगे NV ROM, VN ROM, या फिर FRP बाईपास।
कुछ भी खोल सकते हो जो आपको वेबसाइट पता हो। क्या है? सॉरी दोस्तों, हम क्या करेंगे, उस पर तो हमारा वो खुल रहा था, यूट्यूब खुल रहा था। हम वेल आइकन पे जाएंगे, 3 डॉट पे जाएंगे, टर्म एंड पॉलिसी पे जाएंगे, यूज़ द विदाउट अकाउंट, नो थैंक्स करेंगे। अब यहाँ पे हम करेंगे, यहाँ पे सर्च करेंगे FRP बाईपास 2025। सॉरी दोस्तों, मैंने टाइप करा है VN रोम बाईपास। तो ये पहली वेबसाइट आप खोल लेनी है। ठीक है दोस्तों, ओपन सेटिंग में जाना है। सेटिंग हमारी खुल चुकी है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं। इसमें क्या है, अब आपका इसमें आप अबाउट में जाएंगे तो आप देख सकते हैं Realme 10 Pro 5G। ठीक है दोस्तों, मॉडल नंबर हमारा 3660, न्यू वर्जन है, आप देख सकते हैं, बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन आ रखा है इसमें। सिस्टम अपडेट पे जाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ से हमारा ये फ़ोन रीसेट भी नहीं हो रहा है। देख सकते हो दोस्तों, हमारा रीसेट भी नहीं हो रहा है। बैक जाएंगे और बैक जाएंगे, हम जाएंगे आपके सर दोस्तों होम स्क्रीन लेआउट पे जाएंगे। ये हमारा स्क्रीन देख सकते हैं आप, हमारा मेन मेन्यू पे आ चुका है, मगर अभी हमारा FRP लॉक नहीं खुला है। आप देख सकते हैं हमारा ये लॉक अभी भी बना रहा है। ठीक है दोस्तों, तो हम क्या करेंगे, दूसरा फ़ोन लेंगे कोई भी। इसमें हम डालेंगे ओप्पो का फ़ोन क्लोन। दोस्तों ये देखो, मैंने अपना लगा रखा है, मगर पहले मैं इसमें सर्च कर लेता हूँ, फ़ोन क्लोन, फ़ोन क्लोन, फ़ोन क्लोन, फ़ोन क्लोन, फ़ोन क्लोन, ये रहा। अलाउ करेंगे, जितनी परमिशन है सारी दे देनी है। एंड्रॉइड पे जाएंगे, हमारा ये आ चुका है स्क्रीन। ये फ़ोन खोलेंगे, क्लोन फ़ोन, स्टार्ट मार्जिन। मैंने भी इसकी सारी ऑलरेडी पहले से, मेरा स्टोर तो पहले मैंने सारी परमिशन दे रखी है। अब इसमें बारकोड स्कैन करेंगे, देख सकते हैं ये मर्ज हो रहा है। सारी यहाँ से अनटिक कर देंगे और कोई भी एक एप्लीकेशन यहाँ से हम एक एप्लीकेशन इसमें सेंड कर देंगे। तो हम इसमें कर देते हैं BT, नहीं नहीं BT ज़्यादा बड़ी हो जाएगी। कोई भी छोटी सी ले लेते हैं हम, जिसकी MB छोटी हो, ये ले लेते हैं दोस्तों। सेंड कर देना है हमें, टिक करके स्टार्ट मार्जिन पे कर देना है। आप देख सकते हैं दोस्तों, हमारा इसमें ट्रांसफ़र हो रहा है। इसमें डन कर देंगे और इसको फ़ोन को हम साइड कर देंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये हमारा आप देख सकते हैं दोस्तों ओके हो चुका है। हम रिज्यूम पे जाएंगे, डन पे जाएंगे, स्किप करेंगे, मोर पे जाएंगे, एग्री करेंगे, बटन पे जाएंगे, डन करेंगे, गेट स्टार्ट करेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा FRP लॉक खुल चुका है। ठीक है दोस्तों, सेटिंग में जाएंगे, आप देख सकते हैं अपडेट पे जाएंगे, आप देख सकते हैं इसमें अपना हमारा रीसेट का ऑप्शन आ चुका है। ठीक है दोस्तों, वीडियो में एंड तक बने रहने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।